Welcome to EBC Group. Today's topic is History of Computer, yani computer ka itihas, computer ke bare mein details. So, the first counting device was used by the primitive people. They used sticks, stones and bones as counting tools. As human mind and technology improved with time, more computing devices were developed. Some of the popular counting devices, starting with the first two recent ones, are described below. So, history of computer आज से 300 साल पहले यानी 300 years before बना था, जब इंसान counting करने के लिए wood, stones, fingers और bones का use करते थे. Actually, computing device की research में ही human ने computer का invention कर लिया था. Interesting बात ये है कि वर्ड कंप्यूटर का यूज 16th सेंचुरी में एक ऐसे इंसान यानी ह्यूमन ने किया था, जो ऐसे इंसान के लिए किया गया था जो मैथ्स की कैलकुलेशंस में एक्सपर्ट हो. जैसे हमने बताया, आज से 100 साल पहले यानी 100 इयर्स बिफोर कंप्यूटर वर्ड का यूज मशीन के लिए नहीं बल्कि इंसानों के लिए किया जाता था जो मैथमेटिकल कैलकुलेशंस को सॉल्व करने में एबल हो. सो द फर्स्ट डिवाइस इज एबेकस. The history of computer begins with the birth of Abacus, which is believed to be the first computer. It is said that Chinese invented Abacus around 4000 years ago. It was a wooden rack which has metal rods with beads mounted on them. The beads were moved by the Abacus operators according to some rules to perform arithmetic calculations. Abacus is still used in some countries like China, Russia and Japan. So, प्राचीन काल में यानी the history of computer जब शुरू ही हुआ था, प्राचीन काल में calculations करने के लिए कई types की calculating machines का use किया जाता था, but Abacus उनमें सबसे प्रमुख यानी सबसे ऊपर था, जिसका एशिया में कई देशों में आज भी use किया जाता है. एबेकस को आज भी एशिया के कई सारे देशों में यूज किया जाता है. सो ये डिवाइस नॉर्मली वुड यानी लकड़ी से बनी होती है, जिसमें कई मेटल्स की स्टिक्स लगी होती हैं, जिन पर लकड़ी या मिट्टी से बने स्टोन्स को लगाया जाता है. इस डायग्राम्स में आप देखेंगे स्टोन्स को किस तरह से डिवाइड किया गया है. ये स्टोन्स को रूलर के अकॉर्डिंग अप डाउन करके अर्थमेटिक ऑपरेशंस को एग्जाम्पल प्लस और माइनस किया जाता है. इसमें उस टाइम का एबेकस सबसे बेस्ट वे था काउंटिंग के लिए. नेक्स्ट इज नेपियर बोन. सो इट वॉज अ मैनुअली ऑपरेट कैलकुलेटिंग डिवाइस विच वॉज इन्वेंटेड बाय जॉन नेपियर 1550-1617 ऑफ मकेस्टन. इन दिस कैलकुलेटिंग टूल ही यूज्ड 9 डिफरेंट आइवरी स्ट्रिप्स और बोन्स मार्क्ड विद नंबर्स टू मल्टीप्लाई एंड डिवाइड. So, the tool became known as Napier's bone. It was also the first machine to use the decimal point. So, Napier bone kya hai ab? Calculation ko easy yani aasan karne mein important side hai. Tab ye tab aaya jab ek Scottish mathematician John Napier ne 1614 mein ek most important machine Napier bone ka invention kiya. इस कैलकुलेटिंग डिवाइस की हेल्प से मल्टीप्लाई और डिवाइड किया जा सकता था. ये कुछ और नहीं बोन्स और वुड का एक पीस था जिस पर नंबर्स को प्रिंट किया जाता था. तो सो इन शॉर्ट, नेपियर बोन एक ऐसी डिवाइस है, एक ऐसी कैलकुलेटिंग डिवाइस है जिस पे मल्टीप्लाई और डिवाइजेशन को इजी बनाया गया. किसकी हेल्प से? वुड और बोन्स के पीसेस की हेल्प से. नेक्स्ट इज पास्कलिन. सो Pascaline is also known as arithmetic machine or adding machine. It was invented between 1642 and 1644 by a French mathematician, philosopher Blaise Pascal. It is believed that it was the first mechanical and automatic calculator. It could only perform addition and subtraction. It was a wooden box with a series of gears and wheels. So basically Pascaline hai kya? Ye duniya ka pehla mechanical calculator tha jise 1642 mein Francisi mathematician Blaise Pascal ke through invent kiya gaya tha. Starting mein ise arithmetic machine ke naam se bhi jana jata tha.
फिर ब्लेस व्हील्स और लास्ट में इसका नाम पास्किलिन पढ़ा। ये डिजिट्स को स्पीड से प्लस माइनस कर सकता था, इवन बार बार प्लस और माइनस को इसके थ्रू मल्टीप्लाई और डिवाइड भी किया जा सकता था। पास्किलिन में चेन और जैक्ड व्हील की एक सीरीज होती थी और हर व्हील पर राइट साइड से लेफ्ट साइड बने कॉग 0 से 9 तक डिजिट को रिप्रेजेंट करते थे और हर व्हील 10, 100, 1000 इसी तरह आगे की बड़ी डिजिट को रिप्रेजेंट करती थी। व्हील्स को घुमाने पर ही इसके थ्रू कैलकुलेशंस की जा सकती थी। एज यू कैन नो, ये दुनिया का पहला मैकेनिकल कैलकुलेटर था, इससे कैलकुलेशंस और ज़्यादा ईजी हो गई। नेक्स्ट इज लेमनिटीज व्हील। इट वॉज डेवलप्ड बाय अ जर्मन मैथमेटिशियन फिलोसोफर गॉटफ्राइड विलहेम लेमनिटीज इन 1673। ही इम्प्रूव्ड पास्कल्स इन्वेंशन टू डेवलप दिस मशीन। इट वॉज अ डिजिटल मैकेनिकल कैलकुलेटर विच वॉज कॉल्ड द स्टेप्ड रॉकनर एज इंस्टीड ऑफ गियर्स इट वॉज मेड ऑफ फ्लूटेड ड्रम्स। सो इन लेमनिटीज इसे 1673 में एक जर्मन मैथमेटिशियन फिलोसोफर गॉटफ्राइड विलहेम लेमनिटीज के थ्रू डेवलप किया गया था। उन्होंने इस मशीन को इम्प्रूव करने के लिए पास्कल के इन्वेंशन में डेवलपमेंट किया। ये एक डिजिटल मैकेनिकल कैलकुलेटर था जिसे स्टैंड रेकनर कहा जाता था, क्योंकि यह गियर के बजाय ड्रम से बना हुआ था। एज यू कैन सी इन दिस पिक्चर, जैसा कि इस पिक्चर में आप देख सकते हैं। नेक्स्ट इज डिफरेंस इंजन। सो इन डिफरेंस इंजन इन द अर्ली 1820s इट वॉज डिजाइंड बाय चार्ल्स बेबेज हु इज नोन एज फादर ऑफ मॉडर्न कंप्यूटर। इट वॉज a mechanical computer which could perform simple calculations. It was a steam-driven calculating machine designed to solve tables of numbers like logarithm tables. So, in difference engine, आज के modern computer का foundation यानी नींव कब रखी गई थी? 1822 में, जब English mathematicians Charles Babbage ने पहली automatic counting machine difference engine का invention किया। इसे दुनिया की फर्स्ट यानी पहली मैकेनिकल कंप्यूटर के फॉर्म में देखा जाता है। ये मशीन न सिर्फ डिजिट के कई सेट की ऑटोमेटिक कॉपी फॉर्म में कैलकुलेशन कर सकती थी, बल्कि रिजल्ट की हार्ड कॉपी बनाने में भी एबल थी। हालांकि लैक ऑफ फंड्स के चलते बेबेज इस मशीन को और बेटर नहीं कर पाए। इसमें काफ़ी सालों बाद उन्होंने एक कॉम्प्लेक्स मशीन एनालिटिकल इंजन बनाने पर काम किया। सो जो डिफरेंस इंजन है वो एक मैकेनिकल मशीन थी। नेक्स्ट इज एनालिटिकल इंजन। दिस कैलकुलेटिंग मशीन वॉज ऑल्सो डेवलप्ड बाय चार्ल्स बेबेज इन 1830। इट वॉज अ मैकेनिकल कंप्यूटर दैट यूज्ड पंच कार्ड्स एज इनपुट। इट वॉज कैपेबल ऑफ सॉल्विंग एनी मैथमेटिकल प्रॉब्लम्स एंड स्टोरिंग इंफॉर्मेशन एज अ परमानेंट मेमरी। 1837 में चार्ल्स बेबेज एक नई कंप्यूटिंग मशीन को लॉन्च करते हैं जिसे एनालिटिकल इंजन कहा जाता है। ये वर्ल्ड का फर्स्ट जनरल पर्पस कंप्यूटर था जो किसी भी टाइप की कैलकुलेशंस करने में एबल था, यानी सक्षम था। इसे बिल्ड करने के लिए बेबेज के थ्रू ब्रास के गियर का यूज किया गया था। सिंस दैट इज मैकेनिकल, इसलिए ये स्टीम इंजन से ऑपरेट होता है। इसमें 4 मेन पार्ट्स थे, मिल, स्टोर, रीड और प्रिंटर इंक्लूड थे। देखा जाए तो आज के मॉडर्न कंप्यूटर्स में ये 4 सबसे इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं, जहां मिल एक कैलकुलेटर करने वाली यूनिट है। ये आज के टाइम में कंप्यूटर्स में सीपीयू का काम होता है, स्टोर की जगह मेमोरी ने ले ली है और रीडर और प्रिंटर को सक्सेसफुली इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस में चेंज कर दिया गया है। क्या आप जानते हैं कंप्यूटर के डेवलपमेंट में इम्पॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन देने के कारण ही चार्ल्स बेबेज को फादर ऑफ कंप्यूटर कहा गया है। नेक्स्ट इज टेबुलेटिंग मशीन। इट वॉज इन्वेंटेड इन 1890 बाय हर्मन हॉरनेंथ एन अमेरिका स्टैटिशियन। इट वॉज अ मैकेनिकल टेबुलेटर बेस्ड ऑन पंच कार्ड। इट कुड टेबुलेट स्टैटिस्टिक्स एंड रिकॉर्ड और शॉर्ट डेटा
or information. This machine was used in the 1890 US Census. So, tabulating machine kya hai? During 1880, yani 1880 mein New York ke ek engineer Hermann Hollerith ne ek electronic mechanical machine ko develop kiya, jiska use main form mein United States America yani USA mein ho rahi census janagarna mein kiya gaya. Ye machine itni saksham yani itni able thi ki jis census ko computer hone mein 7 years ka time lagne wala tha, वो सिर्फ 3 months में ही कंप्लीट कर लिया गया। हॉलरिथ ने अपनी इस मशीन में इंफॉर्मेशन को स्टोर करने और प्रोसेस करने के लिए पहले स्टैंडर्ड पंच कार्ड का प्रोडक्शन किया। इंटरनेशनल बिजनेस मशीन के फर्स्ट फाउंडर भी यही थे। ऑल्थो उस टाइम इस कंपनी का नाम कुछ और था, बट आज वही IBM यानी वर्ल्ड की लीडिंग कंप्यूटर मेकर कंपनीज में से एक है। नेक्स्ट इज Differential Analyzers. So, it was the first electronic computer introduced in the United States in 1930. It was an analog device invented by Vannevar Bush. This machine has vacuum tubes to switch electrical signals to perform calculations. It could do 25 calculations in a few minutes. So, जो डिफरेंटल कंप्यूटर है ये 1930 में यूनाइटेड स्टेट अमेरिका में प्रेजेंट किया फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था। ये वेनेबर बुश के थ्रू इन्वेंटेड किया गया एक एनालॉग डिवाइस था। कैलकुलेशन करने के लिए इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स को स्विच करने के लिए मशीन में वैक्यूम ट्यूब्स यूज किए गए। ये फ्यू मिनट्स में 25 कैलकुलेशंस कर सकता था। इसके अंदर इतनी पावर थी, इस कंप्यूटर को इतना पावरफुल बनाया गया था कि इसमें एक साथ 25 कैलकुलेशंस की जा सकती थी। द लास्ट टॉपिक इज मार्क 1। सो द नेक्स्ट मेजर चेंजेस इन दिस हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर बिगन इन 1937 व्हेन हॉवर्ड एकिन प्लान्ड टू डेवलप अ मशीन दैट कुड परफॉर्म कैलकुलेशंस इन्वॉल्विंग लार्ज नंबर्स। इन 1944 मार्क 1 कंप्यूटर was built as a partnership between IBM and Harvard. It was the first programmable digital computer. So, जो Mark 1 था वो क्या था? Computer की history में next सबसे बड़ा change जब आया वो 1937 में start हुआ, जब Howard Aiken ने एक ऐसी machine विकसित करने की planning की, यानी develop बनाने की planning की, जो बड़े scale पर calculation कर सके। 1944 में मार्क 1 ने कंप्यूटर को IBM और हॉवर्ड के बीच एक पार्टनरशिप के फॉर्म में बनाया गया। ये फर्स्ट प्रोग्रामेबल डिजिटल कंप्यूटर था। तो जो मार्क 1 था वो सबसे ज़्यादा पावरफुल और बड़ा कंप्यूटर था कैलकुलेशंस के लिए। होप दिस वीडियो इज़ यूजफुल फॉर यू। थैंक यू।